हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं ये जो वीडियो बनाया है, मैंने अभी पूरा सारा सेटअप किया है। तो उसके लिए मैंने सोचा चलो इतना सारा किया है तो एक वीडियो भी बना देते हैं दोस्तों। तो ये मैं आपको क्या क्या मैंने लगाया है वो आपको बता देता हूँ दोस्तों। सबसे पहले ये जी स्टार का 5.1 एम्पलीफायर है, ये मैंने यहाँ लगाया हुआ है, जो आप देख सकते हैं जी स्टार कंपनी का है। ये करीबन 400 वॉट का है, 50 वॉट के 4 चैनल है और 100 वॉट का सेंटर है और 100 वॉट का उसका सब वूफर है। ये पूरा है। उसके साथ में ये वायर भी आता है, लेकिन ये वायर का दूसरा साइड काम नहीं आता। उसके लिए आपको यही कंपनी का प्री एम्पलीफायर चाहिए, लेकिन सोल्डर करने से काम चल जाता है। और दोस्तों आप ये देख रहे हैं, ये मैंने इंक ओशन कंपनी से मंगवाया था। ये जो बास ट्रबल सब वूफर सबको गेन करने के लिए कंट्रोलर आता है, वो मैंने इंक ओशन कंपनी से मंगवाया था। ये उसका जो आउटपुट है ये मैंने एम्पलीफायर के इनपुट में दे दिया है दोस्तों। और ये मैंने एक टोटल कंट्रोलर लगा दिया है यहाँ पर। और यहाँ पर ये मिनी डिकोडर है, उसमें मैंने ये इसमें मैंने जो सेलफोन का जो हेडफोन का आवाज़ आता है उसके ऑक्सिलरी में लगा दिया है, जिससे 5 चैनल चलते हैं। अभी टीवी पर तो मैं सेटअप नहीं कर सकता। और उसके साथ मैंने ये अभी SMP लगाया हुआ है। ये 24 वॉट 5 एम्पियर का है। अभी उसके लिए मुझे 10 एम्पियर का बाय करना पड़ेगा, लेकिन अभी मेरे पास नहीं है, इसलिए 24 वॉट 5 एम्पियर का भी चल सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दोस्तों ये जी स्टार का है, जो आप देख सकते हैं। तो ये सारा मैंने सेटअप किया हुआ था, तो मैंने सोचा चलो उसका भी एक वीडियो बना देते हैं। ये सारे वायर साथ में आते हैं, लेकिन एक साइड में जो कनेक्टर आता है ये काम नहीं आता, उसको आपको कट करके लगाना पड़ता है। क्योंकि ये पूरा एम्पलीफायर का सेटअप उसी की कंपनी के आप एम्पलीफायर और प्री एम्पलीफायर बाय करते हैं, उसमें स्नैप फिट हो जाते हैं। लेकिन अलग कोई कंपनी का आप लगाते हैं तो उसमें आपको ये वायर सेटअप नहीं होते, आपको उसका दूसरा साइड आपको कट करना पड़ता है। क्योंकि दोनों साइड में फीमेल कॉन्टेक्ट दिए हुए हैं, इसलिए सेट नहीं हो सकते। लेकिन किसी पर भी लगा दो तो चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये इंक ओशन का है, उसमें मैंने अभी 12 वोल्ट DC दिया हुआ है, लेकिन वो बोलते हैं आप 35 वोल्ट तक DC उसमें दे सकते हैं। मैंने अभी 12 वोल्ट दिए हैं और उसमें से 24 वोल्ट डायरेक्ट भी उसमें दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे वो बता रहे हैं। लेकिन ये 5 एम्पियर का है, तो मैं उसका भी ट्राई करूँगा। लेकिन अभी 12 वोल्ट DC पर भी ये अच्छा चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये उसका आउटपुट है और यहाँ से इनपुट है। अगर ये सारा डायरेक्ट आप यहाँ पर लगा देते हैं तो अभी चलता है, लेकिन मुझे एक मास्टर वॉल्यूम बनाना था यहाँ पर, इसलिए मैंने ये सारा जुगाड़ इस तरह से किया हुआ है। अगर आप चाहे तो डायरेक्ट इसके अंदर लगा सकते हैं और यहाँ से ये सारे कंट्रोल आप कर सकते हैं दोस्तों। और तो कुछ वीडियो में बताने जैसा है नहीं, बिल्कुल सिंपल सा एम्पलीफायर है। और ये सारे मैंने 50 वॉट से ज़्यादा वाले स्पीकर लगाए हैं और 100 वॉट का उसमें मैंने शार्प कंपनी का सब वूफर लगाया है दोस्तों। तो दोस्तों उसका आवाज़ भी मैं आपको सुना देता हूँ कि उसका आवाज़ कैसा है। तो दोस्तों मैं उसका आवाज़ चालू करता हूँ। तो सबसे पहले मैं ये सेंटर स्पीकर खोल रहा हूँ। The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. दोस्तों ये सेंटर स्पीकर का साउंड था। अभी मैं उसका सराउंड लेफ्ट सराउंड राइट खोल रहा हूँ। सराउंड राइट सराउंड लेफ्ट यहाँ देखो। Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. ये सराउंड लेफ्ट सराउंड राइट का साउंड था। अभी मैं उसका साउंड बंद करता हूँ यहाँ से। ये साउंड बंद कर देता हूँ यहाँ से, और उसका फ्रंट लेफ्ट और फ्रंट राइट का मैं यहाँ से चालू कर रहा हूँ। Through the wastelands, through the highways, and on we'll grow in number. दोस्तों अभी मैं सारा बंद करके उसका सब ऊपर का साउंड सिर्फ चालू कर रहा हूँ। ये सारा मैंने बंद कर दिया यहाँ से। ये अच्छा काम करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी मैं ये सब आउट लिखा है, ये सब ऊपर लिखा है, देखो यहाँ पर ये सारा बंद है, सब ऊपर का चालू करता हूँ। दोस्तों अभी मैं सब ओवर का साउंड सुनने के लिए आपको हेडफोन और कोई एम्पलीफायर पर आवाज़ उसका आपको सुन सकेंगे। अभी मैं सारा का सारा यहाँ से ऑन कर रहा हूँ। ये मास्टर वॉल्यूम मैंने यहाँ से बंद कर दिया और ये सेंटर चालू कर दिया यहाँ से। ये सराउंड लेफ्ट और सराउंड राइट चालू कर दिया। ये फ्रंट लेफ्ट और फ्रंट राइट यहाँ से चालू कर दिया और सब ऊपर चालू कर दिया। अभी ये मास्टर कंट्रोल से मैं सारा सेटअप कर रहा हूँ। अभी सब साथ में बज रहा है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. दोस्तों बहुत पावरफुल साउंड है। ये तो अभी
सिर्फ 5 एम्पियर का है। अगर 10 एम्पियर का लगाएंगे तो उससे भी ज़्यादा ताकत वाला आवाज़ आएगा। तो दोस्तों यही वीडियो था, बहुत सारा मेहनत किया हुआ है, वीडियो को लाइक करना। और ये जी स्टार कंपनी का जो एम्पलीफायर है उसका मैंने ये सारा डिटेल आपको बता दिया। यहाँ से आवाज़ एडजस्ट करते हैं, उससे भी ज़्यादा उसका गेन कर सकते हैं, लेकिन अभी मुझे कुछ छेड़खानी उसमें नहीं करना। और दोस्तों ये पूरा सेटअप ये करीबन 2500 में मिलता है, ये करीबन 700-800 रुपये में मिलता है, ये करीबन 1100-1200 में मिलता है, और ये करीबन 3000 में मिलता है। तो 3000, 5000, 5500, 6500, 7,000-7,500 रुपया का ये सारा होता है। और स्पीकर का कॉस्ट तो मैं गिनता नहीं हूँ दोस्तों। ये सारी चीज़ें कैबिनेट में फिट करेंगे तो करीबन 9,000-9,500 में ये सारा सेटअप तैयार हो जाता है दोस्तों। लेकिन ये बहुत अच्छा काम करता है, मुझे अच्छा पसंद आया, क्योंकि उससे हिसाब से आपको सेपरेट वॉल्यूम लगाने का कोई झंझट नहीं है। और ये इंक ओशन की वेबसाइट पर आपको ये मिल जाएगा दोस्तों मैं ये वीडियो यहाँ समाप्त करता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो दोस्तों। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को देखते रहना। और उसके बाद में बहुत सारे अभी 5.1 के मैं वीडियो बनाने वाला हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।